हेलो। हेलो। हाँ जी। हाँ नमस्कार सर, वो मैंने भी मैसेज किया था हाँ सर जी। आपसे हाँ बात जी। हाँ करने। जी। हाँ जी। हाँ जी। गौतम कुमार बोल रहा हूँ सर, वडोदरा से। हाँ जी। हाँ सर, 2-3 दिन पहले आपसे बात हुई थी मेरी। किस तो बारे में? वो जो आपने कुछ वाटर का बताया था ना, हाँ, पानी पर का। आपको क्या प्रॉब्लम क्या थी? हेल्थ इशू क्या था आपका? हाँ मुझे था सर, वो एलर्जिक सर्दी है मुझे। और वो मतलब छींके लगातार आती है, कभी सुबह में। ओके ओके। सुबह में ही नहीं, कभी भी आती है। तो और क्या हुआ? मतलब आराम नहीं मिला अभी तक? नाक में इरिटेशन होता है। हम्म। इरिटेशन होता है। तो अभी तक तो आराम नहीं कल मिला 3 दिन में? कल से तो मैं शुरू किया हूँ सर। कल से शुरू किया, कल। सुबह से? हाँ। हाँ सुबह से। हम्म। कल मैं दिन भर में 3-4 गिलास ही पानी पिया हूँ। और आज? और और आज भी अभी अभी मिला कर भी खाने के साथ मैंने गिलास पानी लिया। हम्म। तो आज भी 4 गिलास पानी लिया हूँ। ओके, फिर कितना फर्क पड़ा? फर्क तो है सर, दवा लेने की मुझे जरूरत अभी नहीं पड़ी है। हम्म। नहीं तो 4-5 दिन में सेट्रिजिन लेना पड़ता था कभी हम्म। कभी। हम्म। तो हो रहा है, हम्म। लेकिन थोड़ा सा कंट्रोल कर रहा हूँ तो खत्म हो रहा है। ओके, ये है सर, ये है सर। ठीक है। आप 1-2 दिन और कंटिन्यू करो इसको। और हाँ हाँ। 1-2 दिन क्या, पूरा हफ्ता कंटिन्यू करो। 7वें दिन पानी का इंटेक फिर बढ़ा लेना और 8वें दिन फिर 0 कर देना। मतलब 7 दिन के बाद फिर दोबारा से इसी को रिपीट करना, 1-2 हफ्ते और इसी को ऐसे ही रिपीट करो। एक दिन में मतलब सर 4 गिलास तक पानी पी सकते बहुत हैं, है। 4-5? 4-5 पियो, बीच में 2 पर भी आ जाओ। बीच में? अ, पूरे दिन में 2 गिलास भी पानी पियो कभी कभी। मैंने अच्छा आपको अच्छा। जो भेजा होगा उसमें एक दिन होगा हाँ ना, एक दिन 2 गिलास पियो, उसमें एक दिन छह एक दिन गिलास दो पियो। गिलास। तो उसमें सर मुझे कंफ्यूजन था। हम्म। 2 गिलास पानी में सर, चूंकि अभी गर्मी का मौसम चल रहा है, तो हम्म। पसीने बहुत आते हैं, तो उससे मतलब कहीं आप क्या शरीर में। करते हैं काम? मैं तो सर बैंक में हूँ, यहाँ बैंक में सीनियर कोई मैनेजर हूँ। पसीना नहीं आता सर, आप इतने सीनियर हो, आपको क्या पसीना? एसी वेसी सब लगे होंगे आपके। हाँ वो ऑफिस में नहीं आता है, हम्म। लेकिन घर में और थोड़ा वॉक वूक करता हूँ मैं। तो घर में भी तो एसी लगे होंगे। लेकिन दिन भर एसी कमरे में नहीं रहता है ना सर। हाँ ठीक है, वो मैं समझता हूँ, पर आप 5 मिनट के लिए बाहर गए, कुछ नहीं होता उससे। अच्छा देखिए, नहीं, मैं बस ये चाह रहा हूँ सर। आपको मैंने एक वीडियो पता नहीं शेयर किया नहीं किया, मैं दोबारा कर देता हूँ। आपको प्यास लगने का, आपका मुंह सूखने का एक बेसिक कारण ये होता है कि आपके शरीर में पानी ज्यादा है। अच्छा ये कारण है क्या? नहीं हाँ। सर, ये सब जो कुछ मिसकंसेप्शन है ना, वही हम्म। चीज मैं जानना चाह रहा हूँ मैं क्लियर कर कि। देता हूँ आपको, मैं बता देता हूँ पहले, मैं बता देता हूँ, फिर कुछ रहता हो तो आप जी सर। पूछिएगा। जी सर। देखिए, मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है हजारों लोगों के साथ में, अच्छा। जो 5 लीटर 6 लीटर पानी पीते हैं और उनको 2 घंटे पानी ना मिले तो मुंह सूखने लगता है, बात नहीं कर सकते। हम्म। वो लोग जब पूरे दिन के अंदर 2 गिलास पानी पीते हैं या 1 गिलास भी नहीं पीते, पूरा दिन एक गिलास पानी के बिना भी रहते हैं, तो हम्म। 2 दिन के अंदर, अगर कोई यंग आदमी है तो 1 दिन के अंदर, नहीं तो 2 दिन के अंदर, नहीं तो कोई डायबिटिक वगैरह होता है तो 3-4-5 दिन के अंदर उसके हम्म। मुंह में सलाइवा आ जाता है। उसको अच्छा। प्यास लगनी बंद हो जाती है। और ओके। सलाइवा भी उसको एकदम पतला आता है। आज की डेट में कोरोना वायरस चल रहा है, हाँ हाँ। जिस आदमी के मुंह के अंदर सलाइवा होगा उसको कोरोना वायरस नहीं हो सकता। अच्छा अच्छा। वो इतनी स्ट्रांग पॉइंट है। हम्म। और 3 दिन के अंदर अंदर इसमें इतना मुंह में सलाइवा आता है, कुछ कहने की बात नहीं। दुनिया का ये जितने भी कोरोनिल और ये रामदेव शामदेव बातें करते हैं ना, दुनिया में इससे बड़ी स्ट्रांग बात कोई नहीं है। और इस चीज से, सलाइवा से, फिर मैंने एक और वीडियो बनाया था, वो भी बताया था, पता नहीं वो भी शायद यूट्यूब में डिलीट कर दिया है, क्या कर दिया। हाँ मैंने हाँ। गूगल करना शुरू किया हाँ हाँ। कि भैया कौन कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जिसमें मुंह सूखता है। हम्म। डायबिटीज में मुंह सूखता है, हम्म। ब्लड प्रेशर में मुंह सूखता है, जी सर। हार्ट की बीमारी होती है तो मुंह सूखता है, जी जिसको सर। डिप्रेशन होता है तो उसको मुंह सूखता है, जिसको जी। एंग्जाइटी होती है तो उसको सूखता है, जिसको साइनस की बीमारी होती है, छींकें आती है, उसको मुंह सूखता है। हाँ हाँ हाँ। तो इस तरीके से मैंने लिस्ट बनानी शुरू करी, 40 आ गई। तो मेरा अच्छा। बोर्ड के ऊपर मैं बना लिख के वो करता हूँ, वीडियो बनाता हूँ। तो हाँ मैंने कहा हाँ। एक बोर्ड भर गया तो लोगों की समझ में आने के लिए काफी है। हाँ हाँ। एड्स हो तो उसमें मुंह सूखता है, कैंसर होता है तो उसमें मुंह सूखता है। तो अब उसके बाद बहुत सारे लोग हो गए। एक तो गया जो आदमी हेल्दी है, हाँ। परंतु 4 लीटर 5 लीटर पानी पी रहा है पर अभी यंग है, तो उसको बोला कि भाई पानी को बंद करो, तो उसके 2 दिन में मुंह में सलाइवा आ जाता है। फिर उसके अच्छा। बाद आती है बात जिनको डायबिटीज होती है, तो डायबिटीज की निशानी क्या होती है? मुंह सूखना। हम्म। डायबिटीज बीमारी का सिम्टम ही मुंह सूखना है। ओके। तो डायबिटीज का जो मरीज है 10 साल से, उसको बोलता हूँ भैया पानी को ऐसे करो, तो 2 दिन बाद 3 दिन बाद वो भी बोलता है जी मुंह सूखना बंद हो गया, मुंह में सलाइवा आ गया। तो हम्म। इसका मतलब बीमारी क्या हुई? पानी ज्यादा पीना या पानी कम पीना? हाँ। 2 दिन, पानी। और फर्क 2 दिन में 3 दिन में पड़ता है। और तो सही और सही। मैंने ना पिछले, मैंने अभी तो मेरे को 3-4 साल हो गए खाने के साथ पानी पीते हुए। हाँ हाँ। 15 साल से मैं खाने के साथ पानी नहीं पीता था। हाँ वो एक जो व्हाट्सएप पे हमेशा चलता रहता है मैसेज कि नहीं पीना चाहिए, नहीं हम्म। पीना चाहिए।
वो एक गलत धारणा हो गया नहीं सर फिर? हाँ, तो उसके पीछे बहुत बड़ा फ्रॉड है। तो अब खाने के साथ पानी नहीं पीते थे तो मुंह धीरे धीरे करके सूखने लगा, और भी कुछ समस्या भी हो गई। तो उसके बाद में जब मैंने खाने के साथ पानी पीना शुरू किया, और बीच में तो बहुत से दिन ऐसे हुए कि मैं खाने के अलावा पानी पीता ही नहीं था, तो मेरा हाल ये हो गया कि मेरे मुंह में इतना ज्यादा पानी होने लगा, इतना ज्यादा सलाइवा होने लगा कि मुझे उससे डिस्कम्फर्ट होने लगा, और बल्कि हल्के हल्के छोटे छोटे से दाने दाने से होने लगे मुंह के अंदर, पानी इतना हो गया। उसके बाद मैं परेशान हुआ, कभी मैं पानी ज्यादा करूं कम करूं कि भैया इतना मुंह में सलाइवा भी ठीक नहीं है, थोड़ा सा तो कम होना चाहिए। मैंने एक दो लोगों से बात करी तो उन्होंने कहा ये भी कमजोरी की निशानी होती है। तो मैं परेशान हो गया। फिर मैंने दोनों चीजें ट्राई की। मैंने कहा पहले जब ज्यादा पानी पीते थे तो मुंह में सलाइवा नहीं होता था, तो मैंने 4-4 लीटर पानी पी के देखा, क्योंकि पहले 3-4 महीने लगातार मैंने कर लिया, तो वो 4 लीटर पानी पीने के बाद भी मुंह नहीं सूखता था। फिर मैंने उसके बाद एक बार मैंने कहा अगर ज्यादा पानी पीने से मुंह अब नहीं सूख रहा तो एक बार मैं पानी बंद करके देखता हूँ। मैं पूरे 3.5 दिन तक एक बूंद पानी नहीं पिया गर्मी के दिनों में। अरे बाप रे! उसके बाद में भी मुंह नहीं सूखा, पर उसके बाद में मेरे को हल्का हल्का ना मुझे लगा कि मेरी जो नसें होती है वो फूलने लगी, और मुझे हल्का सा दिमाग में प्रेशर पड़ने लगा। तो फिर मैंने उसको छोड़ दिया। पर उसमें मेरा अगर आप पूरे महीने का देखेंगे तो पूरे महीने में मेरा मुश्किल से 1 गिलास पानी था रोज का। मतलब कभी 3.5 दिन तो नहीं पिया, फिर कभी 1 दिन नहीं पिया, कभी कुछ एक दिन में पूरे 1 गिलास पी लिया, कभी आधा गिलास पी लिया, ऐसे करके किया मैंने। तो मैंने ये देखा कि ये जो धारणा है कि इतना पानी पीना, वो मुझे किसी तरह की दिक्कत नहीं हुई, पेशाब भी पूरा आता था, सारी चीजें ठीक थी मेरी। ये नहीं कि पेशाब कम हो गया, 1 गिलास पानी पी रहा हूँ फिर भी 3 गिलास के करीब पेशाब आता है। फिर उसके बाद मैंने कुछ और एक्सपेरिमेंट करने शुरू करे इसके ऊपर। तो अभी जैसे मेरे पास एक पेशेंट थे, अब उनके मुंह में अल्सर्स बहुत ज्यादा हो गए। वो उनका इतना बुरा हाल हो गया कि जो बीच का टॉन्सिल सा होता है ना, उसमें स्वेलिंग आ गई, और वो कहते जी मेरे को पता नहीं कैंसर हो गया है, मेरे से 1 बूंद पानी नहीं पिया जा रहा, 4-5 दिन से मैं खाना नहीं खा पा रहा। अब 5 दिन तक कोई खाना ना खाए तो सीरियस तो हो ही जाती है मामला। तो वो कहते जी मैंने कहा जी आप किसी से ड्रिप लगवा लो, कम से कम वो ग्लूकोज वगैरह तो दे दें ताकि आपको थोड़ा सा एनर्जी तो मिल जाए। तो कहते जी कोरोना के चक्कर में हॉस्पिटल में भी एडमिशन नहीं है, वो कहते पहले कोरोना का टेस्ट करा के आओ। तो अब समस्या बनी हुई थी, तो उनको वॉक एंड रेस्ट के लिए बोला, क्योंकि वॉक एंड रेस्ट दुनिया का सबसे उत्तम तरीका है किसी को भी पानी से रिलेटेड कोई बीमारी हो। जैसे आपको प्यास लग रही है, मान लो आपको इतने दिन हो गए, इतने साल हो गए, आपको कोई जैसे इसी की प्रॉब्लम है, आपको पानी तेजी से कम करना है, 16 घंटे 18 घंटे कंटिन्यूस वॉक एंड रेस्ट करो, 5 मिनट चलो 5 मिनट लेटो, 5 मिनट चलो 5 मिनट लेटो। 16 घंटे के अंदर आप देखोगे कि आप पानी की 1 बूंद ना पियो, पर फिर भी आपको पेशाब आता रहेगा। आप गर्मी के मौसम में हो, जितना आप वॉक एंड रेस्ट करोगे उतना पेशाब और बढ़ेगा, और वो पेशाब बढ़ती है आपकी एनर्जी लेवल बढ़ जाएगा, आपको मतलब सुस्ती आनी दूर हो जाएगी, आपकी आंखों की रोशनी तेज हो जाएगी। लेकिन सर ये कल से और आज में मैंने देखा है पेशाब तो कम ही आया, 1 या 2 बार ही हुआ। कल चूंकि 2-3 गिलास ही पानी पिया था, 2 या 3 बार प्लस पेशाब हुआ, और पीला हुआ, पीला हो गया। परंतु आपको 2 बार जब आया होगा तो अच्छे से आ गया होगा खुल के। हाँ पेशाब तो है, लेकिन पीला पेशाब आया। हाँ, तो वो होता क्या है कि आपका जो इक्वेशन होती है ना, हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन और पेशाब का सिस्टम क्या होता है कि आपकी बॉडी के अंदर, आपके ब्लड के अंदर जो मिनरल्स होते हैं उनकी कुछ परसेंटेज होती है। तो जब आप पानी को चेंज करते हैं तो परसेंटेज चेंज होती है आपकी। अच्छा। तो बॉडी को एडजस्ट करना पड़ता है, तो 15-20 दिन लगते हैं, उसके बाद फिर नॉर्मल हो जाता है। मतलब आप 3 गिलास भी पियोगे फिर भी नॉर्मल आएगा। ओके ओके। तो ये सारी समस्या होती है एडजस्टमेंट का, क्योंकि आपका इक्वेशन बदली हुई है। अब आपको मैं 1-2 चीजें और बताता हूँ। जैसे मान लो किसी को यूरिक एसिड हो गया, यूरिक एसिड की कोई दवा होती है, कोई कम कर सकता है? नहीं नहीं नहीं। आप इस सिस्टम को फॉलो करो, 15-20 मतलब महीने की 1.5 महीने के अंदर आपका यूरिक एसिड नॉर्मल हो जाएगा। अब आपको दूसरी चीज बताता हूँ, किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, एक बार आप डॉक्टर के हत्थे चढ़ गए तो पूरी जिंदगी कोलेस्ट्रॉल कम करने की दवाई खानी पड़ती है। ये तो नहीं होता कि आपका महीना भर खाया और आपका कोलेस्ट्रॉल ठीक हो गया, आपने छोड़ दिया। जो भी डॉक्टर के हत्थे चढ़ता है वो तो जिंदगी भर का मरीज बन जाता है ना। बिल्कुल बिल्कुल सर। आप इस चीज को 3 महीने करो, उसके बाद कोलेस्ट्रॉल चेक करा लो अपना। मतलब इससे कुछ भी कराना हो, कोई दवा नहीं, कुछ नहीं, कोई खाने पीने पर रोक टोक नहीं, जितना मर्जी तेल खाओ, जितना मर्जी घी खाओ, कुछ नहीं होता, कोलेस्ट्रॉल एकदम परफेक्ट हो जाएगा। सो बेसिकली ये सारा मैकेनिज्म जो है, इसमें मैंने इतनी कहा कि पानी आप रोज 2 गिलास पियो, बीच में प्रोविजन है ना कि आप 13-14 गिलास भी पियो, पूरा दिन पानी पीते रहो, 4 लीटर पानी पी लो। तो जिसमें पानी पीना है वो मतलब कोई भी बीमारी जो होती है वो एक दिन में नहीं होती, तो हर हफ्ते में 1 दिन पानी बढ़ाना है, तो आपके शरीर में जितनी भी कमी होगी उस दिन पूरी हो जाएगी। ना तो कोई आदमी मरता 1 दिन ज्यादा पानी पी के, और ना ही कम पानी पी के मरता। तो मतलब दोनों तरफ से है ना वो चीज, तो उसका फायदा उठाना चाहिए, और फिर उसको हमें एडजस्ट करने का तरीका होना चाहिए कि कितने दिन ना पिए और कितने दिन पिए, ताकि नुकसान भी ना हो, फायदा ही फायदा होता जाए।
क्योंकि ज्यादा पानी का भी नुकसान है और कम का भी बहुत नुकसान है। मैं ये नहीं, अच्छा। बहुत से पेशेंट लोग क्या करते हैं, उनको कम पानी पी के आराम मिलता है तो 6-6 महीने तक कम पीते रहते हैं, फिर उसका फोन आता है जी हमें ये प्रॉब्लम हो गई। उनको पूछो भाई कम कितना कम नहीं करना चाहिए, कौन सा कम लेवल? हफ्ते में 1 दिन तो बढ़ाना होता है, उसके अलावा कोई रेशो नहीं होता। आप जितना मर्जी कम कर लो, आप 2 दिन पानी ना पियो तो भी कोई आफत नहीं आती। अच्छा, मतलब हफ्ते में 1 दिन कितना लीटर पीना होगा सर? आपकी हाइट कितनी है? मेरी हाइट है सर 5'8" है। और 5'7" वेट कितना है? वेट है मेरा 70 और उम्र है 42। हाँ तो आप आराम से 4 लीटर 3.5-4 लीटर तक जा सकते हो। 1 दिन, सप्ताह में 1 दिन? हाँ हफ्ते में 1 दिन। अच्छा, और बाकी दिन जो है वही 2 लीटर के आसपास, 1 लीटर के आसपास? हाँ 1 के आसपास रखो, 2 भी बहुत ज्यादा है। 1 ज्यादातर लीटर तो के एक आसपास? एक के अंदर अंदर रहो, और कभी कभी हफ्ते में 1 आधा दिन 1.5-2 तक पहुंच जाओ। मतलब एक अच्छा बारी 4 हो गया, एक बारी 2 हो गया, और एक बाकी बारी 1 के आसपास हो गया। अच्छा अच्छा। और मैंने खाने के साथ ही पानी लेंगे तो वो लगभग 1 लीटर हो जाएगा, अगर एक एक गिलास तीन समय लिए तो? हाँ मतलब कह सकते हो 250 से 300 ग्राम का होता है, ml का होता है। तो अगर आप हाँ, 250 के 750 हो गया, 750 हो अदरवाइज गया, आपके बीच वो में हो एक गया। बार और ले लिए तो? हाँ तो और उसके अलावा आजकल एक और सिस्टम ट्राई कर रहे हैं जिसका बहुत फायदा हो रहा है कि आप जैसे 44 साल के हो गए तो हाँ उम्र बढ़ने का मतलब एक होता है, सबसे इंपॉर्टेंट मतलब जो होता है वो एक ही होता है। हाँ और वो मतलब ये होता है कि आपका स्टेमिना या आपका मेटाबॉलिक रेट कम हो रहा है। हाँ हाँ हाँ। मेटाबॉलिक रेट कम होने से क्या होगा, आपके बाल झड़ेंगे, आपके बाल पतले होंगे, आपके बाल सफेद होंगे, आपको चश्मा चढ़ेगा, आपकी स्किन में झुर्रियां आएंगी, ये सब चीजें हम्म होती हैं। तो ये सब उम्र बढ़ने की वजह से होता है और इसको रोकना इम्पॉसिबल होता है, मतलब लोग समझते हैं इसको, हम्म ठीक है। परंतु मेटाबॉलिक रेट बढ़ाने के लिए ये जो वॉक एंड रेस्ट और ये सिस्टम है ये परफेक्ट है, ठीक है। तो अभी क्या है कि आपका मेटाबॉलिक रेट कम होने का मतलब क्या है, आप जो खाना खाते हो वो एनर्जी में कन्वर्ट होता है? नहीं होता है उसका मतलब? नहीं, एनर्जी में कन्वर्ट होता है। हाँ वो तो होता है। तो जो आप मान लो आप 16 साल की उम्र में 4 रोटी खाते हो हाँ और 1 कटोरी सब्जी खाते हो, हाँ। तो अभी भी उतना ही खा रहे हो। तो 16 साल की उम्र में वो 4 रोटी और 1 कटोरी सब्जी की जितनी एनर्जी बनाती थी, आज हाँ, उतने ही खाने से आपका शरीर कम बनाएगा। कम बनाए। तो ये मतलब हो गया मेटाबॉलिक रेट कम होने का। हाँ हाँ तो अब आप आ जाओ मेटाबॉलिक सिस्टम के ऊपर, आपका डाइजेशन। मेटाबॉलिक रेट तो वैसे अलग चीज होती है, पर पहले डाइजेशन समझ लो, क्योंकि मेटाबॉलिक रेट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट डाइजेशन होता है। हाँ तो आपके खाने में कितने न्यूट्रिएंट है जो ब्लड में एब्जॉर्ब होते हैं वो होता है। तो अब अगर आप डाइजेस्टिव सिस्टम पर आओ तो आप खाना खाओगे तो पेट में जाएगा, पेट में जाने के बाद आपका वो छोटी आंत में जाएगा, बड़ी आंत में जाएगा, बाहर हो जाएगा। अब इसमें क्वेश्चन ये आता है कि जब आपका सिस्टम स्लो हुआ तो इसका मतलब है कि आपके पेट में खाना गया, पेट की मूवमेंट होती है तो मूवमेंट स्लो हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद छोटी आंत में गया तो छोटी आंत में भी एक सिस्टम होता है जिससे वो खाना आगे धकेला जाता है। तो एक प्रोसेस है, फिजिकल मूवमेंट होती है, वेव्स टाइप से होती है। तो वो जो वेव्स हैं वो उसकी स्ट्रेंथ कम हो गई। उसके बाद नेक्स्ट होता है कि आपके इंटेस्टाइन्स के अंदर गट फ्लोरा, सुना होगा आपने कि बैक्टीरिया होता है। हाँ वो बैक्टीरिया जो होता है वो आपके खाने को ब्रेक डाउन करता है। ब्रेक डाउन करने का मतलब है कि आपकी सारी चीजें अलग अलग करता है, तो उसमें जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो ब्लड में एब्जॉर्ब होते हैं। तो अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम स्लो हो गया तो इसका मतलब आपका बैक्टीरिया जो है वो पूरी तरीके से काम नहीं कर पा रहा। चौथी या तीसरी चीज होती है कि आपका जो एसिड होता है पेट का वो 1.5 pH लेवल का होता है। आपने खाना खाया तो आपका सिस्टम स्लो हो गया, जो खाना आपके पेट के अंदर और आपकी छोटी आंत के अंदर 6 घंटे में चलना चाहिए था वो 6 घंटे में काम पूरा नहीं कर पा रहा। तो अब क्या करें, आप 8 घंटे दे दो उसको। और अगर वो 6 घंटे में काम पूरा नहीं कर पा रहा तो दूसरा उसका मतलब ये भी है कि आपके खाने में जो एसिड बना था और जो चला था खाने के साथ मिलके वो अभी तक वापिस नहीं आया 8 घंटे से पहले। तो अगर अगली बार खाना खाओगे तो जितना जो मर्जी कर लो वो एसिड पूरे नहीं पड़ेंगे आपको। अगर एसिड पूरे नहीं होंगे तो खाना भी ठीक से पचेगा नहीं। तो इसलिए जरूरी है कि जो एसिड आपने सुबह खाना खाया था वो वापिस आ जाए। और अगर वो स्लो हुआ है सिस्टम आपका तो इसका मतलब है कि जो 5 घंटे में वापिस आता था 5 में नहीं आ रहा, हो सकता है 7 में 8 में आ रहा हो। तो इसके लिए, और दूसरा ये तो हो गया एक तरफ का खर्चा, ये तो प्रोडक्शन साइड होगी कि आपकी एनर्जी कितनी बन रही है। दूसरी तरफ का इसका आइडिया ये होता है कि अगर हम 3 बार खाना खाएंगे तो 3 बार पेट हिलेगा। 3 बार मतलब जो भी उसको 1 घंटा 3-4 घंटे लगते हैं, पेट की मूवमेंट होती है। उसी तरीके से इंटेस्टाइन 5 घंटे चलेगी। तो अगर आप दिन में 3 बार खाना खाते हो तो आपके जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो 30% एनर्जी खाता है टोटल एनर्जी का पूरे दिन की। तो अगर आप 2 ही बार खाना खाओगे तो 20% ही तो एनर्जी लगेगी। तो 20% एनर्जी का मतलब 10% आपने बचा ली, 1/3 तो वो जो 1/3 आपने बचाई वो कहाँ जाएगी, वो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम जो 2 बार खाना खाओगे उसको मिलेगी।
जब उसको एनर्जी मिलेगी तो क्या होगा, आपका डाइजेशन बेटर होगा। तो आपने जितना खाना 3 बारी में खाना है उतना खाना 2 बारी में खा लिया, तो उससे दूसरा फायदा, एक तो एनर्जी बच गई, दूसरी तरफ से वही खाना जो था उसको क्योंकि ज्यादा हमने टाइम दिया तो उसका एनर्जी भी ज्यादा बन गई। तो दोनों मिलाकर दिन में 150 से 200 कैलोरी एक्स्ट्रा बन गई। तो आप तो 15% एक ही दिन में ठीक ज्यादा इंप्रूव कर गए ना, क्योंकि जैसे ही आपका मेटाबॉलिक रेट बढ़ेगा तो आपके बाल, आंखें सब ठीक होना शुरू हो जाती हैं। तो आप ये भी उम्मीद कर सकते हो कि आप इस सिस्टम से चलो अगर, और इसको और अच्छे से मास्टर कर लो तो कभी बूढ़े भी नहीं होंगे आप। अच्छा, और सर वो जो वॉक एंड रेस्ट वाला जो आप बताए हैं, तो उसमें सर लेटना ही कंपलसरी है, जैसे बैठ नहीं सकते हैं? देखिए, जब आप घर में सुबह का टाइम है जिसमें आप लेट सकते हैं, जिसमें आपको सुविधा है, तब आप लेट लीजिए। अगर आप ऑफिस में आप 3 घंटे से सीट पर बैठे हैं, आप उठ के गए, 5 मिनट घुमाए और बैठ गए, फिर दोबारा अपना काम करने लगे, तो ऑफिस में बैठ के करिए, घर में लेट के करिए, क्योंकि जितना आप लेटेंगे उतना आपका एनर्जी का खर्चा कम होगा। तो जितना कम खर्चा होगा, अगर मान लो आपके शरीर में, आपकी बॉडी एनर्जाइज हो गई, शरीर में एनर्जी है, तो क्या होगा, एनर्जी है ज्यादा तो आपका हार्ट अच्छे से काम करेगा, ज्यादा एनर्जी खींचेगा, आपका ब्रेन ज्यादा अच्छे से काम करेगा, ब्रेन शार्प होगा, ब्रेन में कोई सुस्ती नहीं आएगी, समझ रहे हैं। तो आपके वाइटल ऑर्गन्स जितना एनर्जी कंज्यूम करेंगे उतनी आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। हमें बीमारियां क्यों होती हैं, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, इसको क्या बोलते हैं, इन सारी बीमारियों को मेटाबॉलिक सिंड्रोम बोला जाता है। आपका हार्ट की बीमारी, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल, ब्लड शुगर, ये सब मेटाबॉलिक सिंड्रोम है। WHO ने एक गलत डेफिनेशन दी हुई है, वो कहता है जी जब आपको 5 में से 3 बीमारियां होती है तो मेटाबॉलिक सिंड्रोम होता है। मैं कहता हूं अगर एक बीमारी भी होगी तो भी मेटाबॉलिक सिंड्रोम है। आपको डायबिटीज होगी तो इसका मतलब आपका शरीर एनर्जी पूरी नहीं बना पा रहा। और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज या जितनी भी आप वीडियो देखते हो सारी फ्रॉड होती हैं, सारी कंक्लूड ही गलत किया होता है, मतलब रिजल्ट जो मर्जी निकले। अब जैसे एक वीडियो 3-4 दिन पहले देख रहे थे, 5 दिन पहले, तो उसमें लल्लन टॉप चैनल के ऊपर है, उन्होंने कहा कि जी कुछ साइंटिस्ट ने एक एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने क्या किया कि जब आदमी खाना खाता है ना तो खाने के साथ पानी पीने को दिया, और कुछ लोगों को खाने से पहले दिया, कुछ लोगों को खाने के बाद दिया। तो जिन लोगों ने खाने से पहले पानी पिया उनका खाने के बाद में ब्लड शुगर जो है सबसे कम बढ़ी। अच्छा। और जिन लोगों ने खाने के साथ पिया उनकी ब्लड शुगर सबसे ज्यादा बढ़ी। अच्छा। और जिन लोगों ने खाने के बाद इमीडिएटली बाद में पी लिया उनकी ब्लड शुगर थोड़ी सी कम बढ़ी, मतलब जो पहले पीने वाले से ज्यादा थी, फिर भी सबसे ज्यादा उसकी थी जो खाने के साथ साथ पानी पी रहा था। तो इसलिए उन्होंने कहा कि भाई जो आदमी खाने के साथ पानी पीगा उसको डायबिटीज होगी। परंतु डायबिटीज जिसको होती है उसको तो WHO ने पहले डिफाइन किया हुआ कि वो मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, मतलब उसका डाइजेशन वैसे ही खराब हो चुका है। तो आप ये कहते हो कि जो आदमी का डाइजेस्टिव सिस्टम बेटर है, क्योंकि ब्लड शुगर कब होगी, जब वो खाने से ज्यादा कार्बोहाइड्रेट उठाएगा, ज्यादा कार्बोहाइड्रेट उठाएगा तो ज्यादा फैट भी उठाएगा, ज्यादा प्रोटीन भी उठाएगा। तो सर अभी खाने के बीच बीच में पानी पीना है या बाद में पीना है? सर बीच में पानी पीना है, क्योंकि आपको डायबिटीज इसलिए होती है कि एनर्जी नहीं है, कार्बोहाइड्रेट नहीं एब्जॉर्ब कर रहा है वो खाने से। अच्छा, इसलिए मैं सिर्फ ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक ही फैक्ट से इसको ट्विस्ट करके जो मर्जी मतलब निकाल देते हैं। ओके। जब आदमी को डायबिटीज होती है तो जब वो दवा लेने जाता है तो उसको डाइजेशन की एक डाइजीन भी दे देते हैं गोली, इसको खाते रहो, क्योंकि उसके बाद उसकी प्रॉब्लम और बढ़ेगी, उसको गैस ज्यादा बनेगी, उसका डाइजेशन और खराब होगा। समझ गए? तो ये जो कंक्लूजन होता है ना, आप जहां पर भी देखते हैं तो उसको घुमा देते हैं। अब आम आदमी को थोड़ी समझ में आता है कि भैया ज्यादा शुगर बनना अच्छा है या कम शुगर बनना अच्छा है। और सर वॉक एंड रेस्ट का क्या साइंटिफिक है कि मैंने चले 5 मिनट फिर 5 मिनट आराम किए, तो इसका देखिए आपके शरीर की जो एनर्जी बनती है वो सेल में बनती है। आपके सेल्स में टोटल बॉडी फ्लूइड का 65% होता है। सबसे ज्यादा पानी सेल्स में होता है। सेल्स के बाहर का जो स्पेस होता है उसमें 25% होता है। तो 65-25% कितना हो गया? 90%। बाकी का 10% जो होता है वो ब्लड में होता है। ब्लड का कोई काम नहीं होता। ब्लड का काम होता है कि जो भी खाने के अंदर आपके न्यूट्रिएंट्स थे उसको उठा के सेल्स में डिलीवर करना। सेल्स में आपकी एनर्जी बनती है। जो आपके न्यूट्रिएंट थे ना, कैल्शियम वेल्शियम जो भी था, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और ये सब था, तो वो सेल्स में पहुंचा और सेल्स में फिर एनर्जी बनती है। अब अगर आपके, जैसा कि मैं कहता हूं कि आपके सेल्स में पानी ज्यादा हो गया, तो सेल्स में पानी ज्यादा होने से क्या होगा? आपके सेल्स के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स है उसकी कंसंट्रेशन कम हो गई। आप अगर नींबू पानी या चीनी का पानी बना रहे हो तो अगर आपने पानी बढ़ा दिया तो चीनी कम हो जाएगी, फीका हो जाएगा। तो सेम कंसेप्ट वहां पर है। और अगर न्यूट्रिएंट कम हुए सेल के अंदर तो एनर्जी भी कम बनेगी। सही। सो अब वॉक एंड रेस्ट में क्या होता है कि जब आप सो रहे होते हैं
तो आपकी बॉडी एक आप मतलब मैं एज की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर एक यंग आदमी एक एवरेज आदमी लिया जाए तो अप्रोक्सीमेटली 1 कैलोरी पर मिनट खर्च होती है जब आदमी सो रहा होता है। जब चल रहा होता है तो उसकी 5 कैलोरी पर मिनट खर्च होती है। तो अब क्वेश्चन ये उठता है कि जब आदमी चलता है तो वो जो 4 कैलोरी एक्स्ट्रा आती है वो कहाँ से आती है? ठीक है, तो उसके ऊपर कुछ एक्सपेरिमेंट किए हमने। तो उससे ये निकला कि मान लो मैंने लास्ट पानी शाम को 5-6 बजे पी लिया, उसके बाद पानी नहीं पिया, रात के 12 बजे मैंने डिसाइड किया कि आज मैं सोऊंगा नहीं, अब सारी रात 5 मिनट चलूंगा, 5 मिनट लेटूंगा। अच्छा। तो उसके बाद मैंने देखा कि मैं 6 बजे पानी नहीं पिया था और मुझे हर 1 घंटे के बाद पेशाब आ रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सबसे पहले जब आप वॉकिंग करते हो तो 5 कैलोरी खर्चा आना है। 4 कैलोरी कहाँ से आती है? आपके जो सेल्स होते हैं जहां पर 65% पानी है वो अपने पानी को रिलीज कर देता है। अब अगर आप सारा दिन चलते रहो बिना रुके बिना लेटे तो क्या होगा? इसका मतलब तो सेल्स इतना पानी छोड़ देंगे कि वो मरी जाएगा आदमी। सही। तो अब क्या होता है कि सेल्स कितना पानी एक बारी में छोड़ेंगे कितना नहीं छोड़ेंगे वो रेगुलेट होता है इन्फ्लेमेशन प्रोसेस से। इन्फ्लेमेशन क्या होता है कि जैसे ही एक पर्टिकुलर क्वांटिटी है, मान लो 1 ml है, वैसे तो सेल्स में 1 ml से बहुत मतलब कम होता होगा, सेल बहुत ही छोटी चीज होती है, तो मतलब 1 यूनिट मान लो, कुछ भी मान लो, तो 1 यूनिट पानी है सेल में। तो सेल्स अगर उस 1 यूनिट में से 100 हिस्सा छोड़ देगा तो आपका सेल्स इन्फ्लेम कर जाएगा, स्वेलिंग आ जाएगी और वो फर्दर पानी छोड़ना बंद कर देगा। अब आपने 5 मिनट बाद लेट गए, आराम करने से वो एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, तो जो इन्फ्लेमेशन हुई थी 5 मिनट चलने से वो रिवर्स हो गई। ओके। अगर वो रिवर्स हुई तो इसका मतलब है अगली बार जब 5 मिनट चलोगे तो सेल्स फिर पानी छोड़ देंगे। और अगर इस तरीके से पानी छोड़ते रहे तो आपकी बॉडी का जो बैलेंस है, जो बिगड़ा हुआ है, जो सेल्स में पानी हुआ वो तेजी से रिस्टोर हो जाता है। और अगर वो सेल्स का बैलेंस मतलब अगर एक जगह 10% है दूसरी जगह 65 होता है, तो जब वो 70 होता है तो ये भी 10 नहीं रहता है, 8 हो जाता है और कम हो जाता है। तो ये ज्यादातर मुंह सूखने की जो प्रॉब्लम होती है ये होती है क्योंकि ब्लड कम हो गया, उसका प्रोपोर्शन कम हो गया। एब्सोल्यूट नंबर नहीं कम होता, वो कम हो जाता है, प्रोपोर्शन आपस में जो इक्वेशन होती है। तो इस चक्कर में मुंह सूखता है। और जैसे ही हम खाने के साथ पानी पीते हैं तो सबसे पहले क्या होता है, वो ब्लड में जाता है। दूसरी तरफ हमने खाली पेट पानी नहीं पिया, वो खाली पेट पानी जो होता है वो सेल्स में जाता है, तो सेल्स में जाना बंद हो गया, खाली पेट नहीं पिया तो आपने। तो आपका 1 लीटर वहां कम हुआ और ब्लड में आपका सिर्फ 200, 300, 400 ml एक्स्ट्रा बढ़ गया। तो ब्लड जो होता है वो 4 से 5 लीटर, 6 लीटर होता है, 5.5 लीटर होता है, ज्यादा से ज्यादा मोटा आदमी होगा तो। एवरेज आदमी आपकी हाइट का मुश्किल से 3.5-4 लीटर पानी होता है। तो आपका 3.5-4 लीटर पानी में अगर 500 भी एक दिन में बढ़ गया तो आपके प्रोपोर्शन ठीक हो गए। तो इसीलिए जो हेल्दी आदमी होता है वो 24 घंटे में ठीक हो जाता है, जो ज्यादा बूढ़ा होता है वो 2-3 दिन में ठीक होता है। जबकि मेडिकल साइंस सारा उल्टा करते हो गए, तो मुंह सूख रहा है तो धन पानी दिए जाओ, और पानी देते ही आदमी को हार्ट अटैक हो जाता है। भाई वो क्यों बना हुआ है वो मुहावरा कि भाई कोई मर रहा हो तो गंगा जल पिला दो, क्योंकि मुंह सूख रहा होता है। समझ रहे ना बात को? तो मुंह सूख रहा हुआ तो उसको पानी पिलाता है, वो बंदा मर जाता है उसी समय शांति से। तो बेसिकली जिसका मुंह सूख रहा है उसको पानी नहीं था तो खड़ा हो जाएगा 2 घंटे में। ये थ्योरी है। और इसको वेरीफाई करने के सैकड़ों तरीके हैं, आप किसी के ऊपर भी इसको करो और आपको अपने आप पता चल जाएगा 2 दिन में, 3 दिन में। आपको मैं दूसरी एक और चीज में थोड़े दिन पहले जब देख रहा था वो भी देखी मैंने, मुझे भी कई चीजें नहीं पता चलती हैं। तो जब मैं वो लिस्ट बना रहा था कि मुंह कब कब सूखता है, तो उसमें आया कि जो गम्स होते हैं मुंह के दांतों के, तो गम्स में कैविटीज होती हैं। वो कैविटीज क्यों होती हैं? आपके मुंह में सलाइवा नहीं है, मुंह सूखा हुआ है आपका, आपने खाना खाया, खाने के साथ पानी भी नहीं पीते, आप घंटे बाद पानी पीते हैं। तो अब धीरे धीरे क्या होता है, क्योंकि आपके सेल्स का पानी बढ़ गया, वैसे कम हो गया, तो आपका मुंह यूजुअली सूखा रहता है, आपका जो सलाइवा होता है वो बहुत गाढ़ा हो जाता है। तो जब आप खाना खाते हो तो मुंह से चबाते हो तो वो डिब्रीज बनती है, पतला होता है, चाइम बनता है, पर उसके अंदर कुछ डिब्रीज रह जाती है। वो डिब्रीज जो होती है वो सड़ती है, मुंह में पड़ी रहती है, वो सड़ जाती है तो धीरे धीरे करके मांस को गलाने शुरू कर देती है, जलाना शुरू कर देती है। जो आदमी के मुंह में सलाइवा ज्यादा होता है वो क्या करेगा, जब सलाइवा ज्यादा तो गटकता जाएगा, बार बार पेट में ले जाता रहेगा। तो वो जो डिब्रीज होती है वो पेट में चली जाती है, तो दांत कभी सड़ते नहीं है, गम्स कभी सड़ते नहीं। आप 100 साल की उम्र तक भी आपके दांत फर्स्ट क्लास रहेंगे, चाहे आप सारी जिंदगी ब्रश को हाथ ना लगाओ, ना मंजन हाथ लगाओ, ना कुल्ला करो कभी। मेरी 57 उम्र हो गई, मेरे को करीब 15-20 साल हो गए, मैं ब्रश को हाथ लगा के नहीं देखता। अच्छा। ना मैंने कभी टूथपेस्ट करी, ना मैंने कुल्ला करता, ना मैं खाने के साथ पानी पी लेता हूँ, पर अगर मैंने खाने के बाद 2 घंटे बाद आइसक्रीम खा ली तो मैं पानी नहीं पीऊंगा। अच्छा। तो उसके बावजूद मेरे दांत मतलब सब के सब ठीक है।
और मेरी बीवी मानती नहीं है, वो रोज रात को ब्रश करती है, सुबह भी करती है, उसको दांतों में कीड़ा वीड़ा भी लग गया, फीलिंग भी हो गई, सब कुछ हो गया उसका। और सर दूध दूध लेना चाहिए कि नहीं सर? नहीं, दूध की जरूरत ही नहीं है, कैल्शियम दूध की वेल्शियम जरूरत की नहीं, कोई जरूरत नहीं है हमारे शरीर में। ये कोई कैल्शियम की मतलब भी कमी का बताते ना, हड्डियों में कैल्शियम चाहिए, 40 के बाद आपको कैल्शियम की गोलियां खाओ, ये करो वो हाँ करो, हाँ। दूध खाओ, दही का, कोई जरूरत नहीं है आपकी। आपने अच्छा। जितना पैदा पैदा होने का, जितना लंबा होना था, जितना चौड़ा होना था, सब हो गया आपका। हम्म। आपकी बोन्स में सारा कैल्शियम ले लिया। हम्म। अब आपको कैल्शियम की जरूरत क्या है? आप थोड़ा बहुत मेंटेनेंस के लिए चाहिए आपको। तो हम्म। जितना आपको बचपन में चाहिए था, उसका तो कुछ भी परसेंटेज नहीं चाहिए अब। तो हम्म। इतना तो कैल्शियम खाने में बाकी चीजों में मिल ही जाता है। और हम्म। ज्यादातर बीमारियां जो हड्डियों की होती है, उन्हीं को होती है जो दूध दही ज्यादा खाते हैं, क्योंकि वो कैल्शियम ज्यादा होता है। ज्यादा होने की वजह से उनके कभी वो हाथ जो होते हैं टेढ़े मेढ़े होते हैं, हड्डियां निकल नहीं मुड़ जाती। घुटने के आसपास, मतलब ये जो पांव का अंगूठा होता है उसके आसपास की हड्डी निकल जाती है। हाथों के साइडों की छोटी उंगली की तरफ थोड़ी सी टेढ़ी हो जाती है, उभर जाती है ना थोड़ी सी। तो सब कैल्शियम ज्यादा होने की वजह से होता है। अब डॉक्टर कहता है कैल्शियम, जिसका ये सब हड्डियों को प्रॉब्लम होती है, कैल्शियम और खाओ ताकि आपकी हड्डियां ठीक हो जाए। जितनी और खाओगे उतनी प्रॉब्लम बढ़ती है। आप 2-3 साल के लिए कैल्शियम छोड़ दो, आपकी हड्डियां सब ठीक हो जाएंगी। और सर सुबह में जैसे उठते ही हम्म। पानी एक गिलास पीने में तो हर्ज नहीं, सुबह उठते ही? नहीं, कोई हर्ज नहीं है। अगर आप 1 गिलास पीते हैं कोई हर्ज नहीं है, पर एक साथ मत पियो। आप 2 गिलास भी पीते हो ना, कि 1 गिलास अब पी लिया, 1 गिलास घंटे बाद पी लिया, फिर 1 गिलास खाने के साथ पी लिया, तो उसमें कोई समस्या नहीं है। अच्छा। हाँ क्योंकि आपके सेल्स के बीच का स्पेस है, हाँ। वहां पर मेटाबॉलिक वेस्ट बनती है, उस पानी का काम है उसको हटाना। तो अगर आपके सेल्स के स्पेस के बीच में भी पानी नहीं गया तो दिक्कत और आएगी। अगर सर नहीं पिए उठ के और डायरेक्ट वो नाश्ता करते समय 10 तो भी बजे दिक्कत नहीं है, तो तो भी भी दिक्कत दिक्कत नहीं। नहीं? परंतु उसमें क्या होता है, उसमें एक चीज होती है कि आपकी गर्दन में दर्द हो गई, आपकी बैक पेन शुरू हो गई, आपको कुछ भी शुरू हुआ, हाँ। तो उसका सबसे पहला मतलब है कि आपके सेल्स के बीच में जो स्पेस है, उसमें जो पानी होना चाहिए वो कम हो गया, और वहां पर मतलब वेस्टेज ज्यादा हो गई। हाँ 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 हाँ। भाई आपके सेल्स जब मेटाबॉलिक एक्टिविटी करेंगे तो मेटाबॉलिक वेस्ट क्रिएट करेंगे, उस वेस्ट को वहां से हटाना भी जरूरी है। तो जब आपके बैक पेन हो, उस दिन जम के पानी पी लो, 3-3.5 लीटर, और 2 घंटे के अंदर, मतलब आप दोपहर से पहले आप ठीक हो जाओगे। अच्छा। 2 घंटे 3 घंटे लगते हैं, बैक ठीक हो जाती है। अब जो लोग डॉक्टर कहते हैं इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा, कुछ नहीं कराने की जरूरत। अगर आपको ये हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन आता है, तो जिस दिन आपको दर्द शुरू हो उसी समय से पानी पीना शुरू कर दो, 3-4 घंटे में दर्द ठीक हो जाता है। अच्छा। परंतु उसका मतलब ये नहीं है कि उसके बाद लगातार पानी पीते रहो महीना भर। बस एक दिन पिया, ज्यादा से ज्यादा 2 दिन पिया, उसका छोड़ दो, ठीक हो गया बैक पेन, फिर 10 ओके, दिन नहीं होगा। मतलब एक दिन 2 दिन मतलब 3 लीटर 3.5 लीटर चलेगा, और हाँ, फिर जो है फिर उसके एक बाद डेढ़ एकदम लीटर बंद कर दो। 1-1.5 लीटर नहीं, जब भी आप पानी को बढ़ाते हो उसके अगले दिन जितना कम कर सकते हो कर दो, बेशक पूरा ही छोड़ दो, अच्छा अच्छा, जिस वो दिन हम सबसे बढ़ा बढ़िया के होता है। पिए हाँ नेक्स्ट डे जितना कम हो सकता है उतना पिए। हाँ, शुरू में बेशक मत करो 15-20 दिन, क्योंकि आपकी बॉडी को आदत नहीं है। एक बार जब आपका यूरिन का कलर वलर सेट हो गया कि कम पियो ज्यादा पियो, आपको ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, पीला नहीं होगा, हाँ हाँ। उसके बाद में उसको करिए कि पूरा छोड़ दीजिए। उस समय तक तो आप पानी, मतलब जिस दिन पानी बढ़ाए उसके अगले दिन खाने के साथ एक आधा ले ले। मैं शुरू के 15-20 दिन महीना ऐसे कर ले, फिर आपकी बॉडी उसके यूज टू हो जाएगी, और यूज टू मतलब उसको झेल लेगी आराम से। तो फिर उसके बाद जब भी आप ज्यादा पानी पियो, उसके अगले दिन डेढ़ मिनिमम आधा गिलास कर दो या जीरो ही कर दो। शुरू में बीच में महीने में तो एक दिन जीरो करना ही चाहिए। अच्छा अच्छा हाँ, अच्छा। वो एक दिन जिस दिन जीरो करोगे ना, उससे बहुत अजीबोगरीब चीजें होती हैं। मैं आपको अच्छा। बताता हूँ, मेरे पिताजी की उम्र 75 साल थी। हाँ हाँ। उनकी स्किन के ऊपर काले काले स्पॉट पड़े होते, ब्लड होता है ना, जैसे 2 साल 4 साल से जमा रहे तो काला काला हाँ ब्राउन, डार्क ब्राउन हो जाता है। हाँ हाँ। तो उनके दोनों हाथों में बहुत सारे ब्राउन थे। हम्म। उनके और भी बहुत सारी समस्याएं थी। तो मैंने एक्सपेरिमेंट जब ये कर रहा था अपने ऊपर, तो मैंने उनको बोला कि यार आप एक दिन पानी पूरा छोड़ दो। हम्म। अब 75 साल की उम्र में गर्मियों के दिनों में पानी पूरा बंद करा दिया उनका 36 घंटे के लिए। हम्म। तो अगले दिन बोलते हैं कि मेरे ये जो निशान थे हल्के पड़ रहे हैं। मैंने गौर से कभी ना पहले देखा था ना उस समय देखा। तो मैंने कहा हो सकता है पड़ रहे हो, तो मैंने ध्यान नहीं दिया, बात खत्म कर दी। उसके बाद हफ्ता 10 दिन बाद जब मैं गया तो वो नामो निशान ही नहीं है उसका। अच्छा। तो मैंने कहा ये क्या हो गया। अब उसके बाद अगले एक मेरे ख्याल से 8-9 साल वो जिए हैं, अब तो उनकी डेथ हो गई इस साल। तो जब तक वो जिए, जिस दिन उनके ये निशान पड़ते थे उस दिन उनका पानी के इंटेक को कम या ज्यादा करते थे, वो ठीक हो जाते थे, और वही 24 घंटे से पहले ठीक होते थे। और जबकि उससे पहले जो निशान है कई सालों से थे, 5-6 साल हो गए थे इनको। और डॉक्टरों को इनको पूछो तो वो पता नहीं हंसने लगते हैं, वो जवाब ही नहीं देते। और खाने में तो सर नॉर्मल चीजें ही जैसे खाना है, जैसे दाल रोटी चावल ये सब जो खाते हैं। हाँ, खाने में बस वैरायटी लाते रहो कि कभी कुछ खा लिया कभी कुछ खा लिया, एक जैसा मत खाओ। और अदरवाइज खाने में कोई रोक टोक नहीं है, दूध और चाय को छोड़कर। अच्छा, चाय चाय भी नहीं पीना है सर? चाय का बेसिक काम क्या होता है, चाय जो न्यूट्रिएंट्स का एब्जॉर्प्शन है उसको रोकती है। तो लेकिन सर मेरे साथ क्या है कि 2 टाइम मिनिमम, ऐसे तो 4 लेते थे लेकिन अब छोड़ दिए हैं।
तो 2 टाइम जो है ना थोड़ा थोड़ा सर देखो, आधा आधा एज बढ़ने के साथ मेटाबॉलिक रेट कम होता है। अब हाँ ऊपर से हाँ चाय लेते रहोगे, मेटाबॉलिक रेट और सप्रेस होता रहेगा, हाँ आपको हाँ पता नहीं चलेगा। पर अगर आप चाहते हो कि 100 साल तक आपको किसी को ये ना कहना पड़े कि भाई मुझे छोड़ा या मुझे दिखा दे या मेरे को हॉस्पिटल ले चल, अगर आप पूरी जिंदगी सुखी रहना चाहते हो तो चाय छोड़ दो। आप उसके बावजूद कभी पीना चाहो, हफ्ते 10 दिन 15 दिन में कहीं जाओ तो पी लो, परंतु अब अच्छा कहीं पार्टी में जाओ, आपने बहुत ज्यादा खा लिया तो पी लो, क्योंकि उस समय आपको इतना, मतलब अगर आपने आधे किलो की जगह 1 किलो खा लिया तो ऑब्वियसली उसके न्यूट्रिएंट भी आपको नहीं चाहिए, आप न्यूट्रिएंट भी फालतू हो गए। तो चाय हाँ पी हाँ लो, उससे कुछ नहीं होता, आपको जल्दी आराम मिल जाएगा। तो वो चाय खाना, भी चाय छोड़ना पड़ेगा एकदम पूरी तरह से। हाँ आप एक बार छोड़ेंगे तो आप उसके बिना अच्छा महसूस करोगे। मैं आज की डेट में, जैसे हमें बचपन से आदत थी कि नाश्ते के साथ चाय लेते थे, अच्छा अब कुछ नहीं, बस पानी उठाया और जो भी चीज खा रहे हो, बेशक परांठे खा रहे हो, बेशक ब्रेड खा रहे हो, कुछ भी खा रहे हो, पानी पीते हैं, बहुत स्वाद लगता है। वो एक मन का वहम होता है कि दूध लेना है, चाय लेना है, वही चीज अच्छी लगती है। मैंने जब पहली बार मैं कहीं बाहर गया हुआ था तो चाय मेरे को अच्छी नहीं लग रही थी, वहां वो बनी भी अच्छी नहीं थी, उसके अलावा पीनी भी नहीं थी मुझे। तो मैंने पहले कभी पानी पिया नहीं था, वहां पर ब्रेड था शायद और साथ में उबले हुए अंडे थे, तो मैंने, नहीं सॉरी जैम भी था, तो मैंने ब्रेड में जैम लगाया और पानी के साथ पीना शुरू कर दिया, चाय नहीं ली। तो मेरे को लगा यार ये तो बहुत बढ़िया हो रहा है, मीठा भी लग रहा है, टेस्ट भी लग रहा है और खाने में भी आसानी है। और जितना मर्जी पानी, मतलब जितना मर्जी था ना, 1 गिलास पानी पीता तो आराम से 4-5 ब्रेड खाई जाती है उसके साथ। तो इट वाज टेस्ट वाइज बेटर देन टी। वो एक हमारा एक वो बना हुआ है, सोसाइटी बनी हुई है, वह बना हुआ है बस। शुरू में मैंने भी बहुत सालों तक ये शुरू करने के बावजूद भी मैंने मॉर्निंग में नहीं लिया था। आप सर कहाँ से ही आपको ये मतलब इतना आया ये करने का, कहीं से कुछ? सर मेरे को आज से 20 साल पहले प्रॉब्लम्स हुई हेल्थ से रिलेटेड। अच्छा मुझे अच्छा 4 साल में 3 बार स्टोन हो गया किडनी में। हाँ और मैं पहले स्पोर्ट्स और हेल्थ के ऊपर बहुत ध्यान देता था और मैंने बहुत मेहनत करी हुई थी। जब हमने देखा यार हम दिन में 4-4 घंटे खेलने वाले बंदे और 35 साल की उम्र में बेड़ागर होना शुरू हो गया, तो बड़ा हैरानी हुई कि भाई ये तो इस तरीके से तो जब तक हम 45-40 होंगे तो बेड से भी उतरने में दिक्कत हो जाएगी। और बचपन में मुझे एक ही चीज का वो था टारगेट कि भैया कभी जिंदगी में किसी के ऊपर मैं बोझ नहीं बनूंगा, जितना जीना है अपने कंधे, अपने पैरों पर चलेंगे, चाहे 100 साल हो जाए या 200 साल हो जाए। तो अब मुझे चिंता हुई, तो मैं उस समय काम धाम जो कर रहा था बढ़िया चल रहा था और मैं ग्रो भी कर रहा था, मैंने सारे काम बंद कर दिए। मैंने उसके बाद कहा एक ही चीज फोकस रखनी है, ऐसे तो मैं 50 साल में बैठ जाऊंगा और अगर मैं इसको ध्यान दूंगा तो हो सकता है मैं इसको, आज मेरी 57 की एज हो गई है, मुझे किसी चीज की कोई जरूरत नहीं है। मैं अगर दिन में मेरे को मतलब 20 घंटे भी चलना है मुझे, उसमें भी दिक्कत नहीं है, मुझे धूप में चलना है, कुछ भी करना है, किसी तरह की मेहनत करा लो। अगर मैं खेलने जाता हूँ तो मैं 20 साल के लड़कों के साथ 2-2 घंटे खेल लूंगा, मुझे कोई ना थकान होती, ना प्यास लगती, ना मुंह सूखता और ना एनर्जी में कमी आती। सो ओवरऑल जो चीज है ना उसका मतलब जो चस्का लगा वो इस पर लगा। आज की डेट में क्या हो गया कि मैं काम धंधा भी करता हूँ, मेरे को काम धंधे में इनकम भी कम हो गई, धीरे में ध्यान नहीं देता। अब मेरा ये शौक और जुनून बन गया कि सारी दुनिया को हेल्थी बनाना है। नहीं बहुत बढ़िया, उसके अलावा फिर जब लोगों को फायदा होगा तो आज लोग डॉक्टरों पर दवाइयों पर इतना खर्च करते हैं तो कुछ ना कुछ तो सपोर्ट करेंगे। नहीं बिल्कुल सर, अगर आदमी को फायदा होगा तो बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। हाँ तो बिना बेसिकली मांगे ज्यादा मिलता है सर। तो बेसिकली वही है कि जैसे जैसे 2-2, 4-4, 6-6 महीने हो जाएंगे, कुछ लोगों को मे बी साल 1.5 साल हो जाएगा, तो अब अगर 1.5 साल के बाद किसी को समस्या आई है कोई बोलेगा तो उसको वैल्यू भी उसको दिखाई देगी। फिर उसके बाद हम जब पुराने हो जाएंगे, जब हमारे फॉलोअर्स हो जाएंगे 20-30 हजार, तो उसका चार्ज भी रखा जा सकता है। हाँ वो तो सर उसको जब जो एक आदमी इलाज कर चुका है 2-3 साल तो उसको कोई पेमेंट करने में भी कोई दिक्कत नहीं, उसको पता ही है कि चीज काम करती है, थोड़ा सा कंफ्यूजन है तो क्लियर कर लेते हैं। उसके अलावा दूसरे इनकम के सोर्सेज होते हैं कि यूट्यूब पर आप लोग देख के कर सकते हैं, अपने आप से देख सकते हैं, उसमें टाइम लगाना पड़ता है, 2 घंटे लगेंगे आपके, 4 वीडियो 10 वीडियो देखने पड़ेंगे, तो अपना अपना तरीका होता है। कुछ लोग हैं जो फॉलो करते हैं मेरे चैनल को, तो मैं कोई भी वीडियो डालता हूँ तो कई बार मैं गलत वीडियो डाल दिया मान लीजिए, मतलब कई बार होता है कि काफी सारे वीडियो, काफी लोगों से बात हुई तो मेरी जो रिकॉर्डिंग होती है ना मैं उसी को डाल देता हूँ वीडियो बनाकर, ऑडियो रिकॉर्डिंग जो मोबाइल पर होती है। तो उसमें क्या फायदा होता है कि उसमें कई बार क्या होता है जल्दबाजी में कंफ्यूजन हो गया कि किसी का मैंने सोचा मान लो एसिडिटी का मरीज है, अच्छा तो मैंने ऊपर टाइटल दे दिया कुछ और, कॉन्स्टिपेशन दे दिया, तो मेरे को मैसेज आने लगते हैं जी आपने गलत वीडियो डाल दिया। तो मतलब बेसिकली कुछ लोग ऐसे हैं जो सारे वीडियो फॉलो करते हैं कि मतलब आप ये सोच लो कि अगर मैंने 50 वीडियो आज डाले तो कम से 20 तो देख ही लेते हैं, ज्यादा लोग नहीं, बस धीरे धीरे करके वो होता है ना कि भाई अब और क्या जाने, और क्या हुआ, किस लोगों के साथ क्या क्या फायदा हुआ। एक सर और ये भी मिथ है कि कम पानी से पीने से पथरी हो जाता है, स्टोन हो जाता है। सर ज्यादा पानी से होता है, ये सबसे बड़ी मिथ है। और डॉक्टर ही जिसको किडनी का स्टोन होता है, जब मैं किडनी का स्टोन हुआ ना तो डॉक्टर कहता है 5 लीटर 8 लीटर पानी में जितना पानी बढ़ाता था जलन उतनी और बढ़ जाती थी।
आप पेशाब अच्छा। करने जा रहे हो, हर बारी जलन होती थी। हाँ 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 हाँ। सो उसके बाद जब मैं पूरा पूरा दिन पानी नहीं पीता था, मैं 36 घंटे छोड़ो 60 घंटे पानी ना पी के, उसका 1.5 घंटा दोपहर को खेला हुआ है मैंने, गर्मी के दिनों में, मई जून में। अच्छा अच्छा अच्छा। तो कुछ नहीं होता, ना जलन होती ना कुछ और होता। अब लेडीज है, लेडीज को बड़ा कॉमन है वो हो जाना यूटीआई, हाँ यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन। हाँ और हाँ। पानी पियो पानी पियो, आज तक बता दो कोई ठीक हुआ तो पानी पी के? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर मैंने लेडीज के साथ भी बहुत एक्सपेरिमेंट किया। अब तो मेरे पास 50% तो लेडीज के फोन आते हैं। तो अब मैं आपको एक सबसे हैरानी की बात बताता हूँ। आज की डेट में कई बार यंग लेडीज को वेजाइना में ड्राइनेस हो जाती है। उसके बारे में नेट पर पढ़ा तो बड़ी महंगे महंगी जेल हैं, बड़ी महंगी महंगी मॉइस्चराइजर हैं, पर उसका इफेक्ट देखो तो उसमें होता है कि ज्यादा रिलीफ नहीं मिलता, ज्यादा नहीं फायदा होता कुछ, महंगा होने के बावजूद। तो अब मेरा उसके ऊपर भी एक्सपेरिमेंट हुआ। किसी 25 साल में बांग्लादेश से फोन आया, किसी ड्रेनेज हो रही है, तो मैंने कहा जी आप 36 घंटे पानी छोड़ दो, ठीक हो जाएगा। 36 घंटे पानी छोड़ के वो तो पागल हो गई, बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा। हाँ, तो इसी तरीके से मुंह में छाले होते हैं। केवल सर यही डर लगता है कि जैसे हमने 12 घंटे या 24 घंटे पानी छोड़ दिया, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि चक्कर खा के गिर जाएंगे, या कहीं मतलब होता है ना डिहाइड्रेशन। जिनको चक्कर आते हैं वो ठीक हो जाते हैं इससे। मतलब आप ये सोचो कि एक आदमी 80 साल से ऊपर था, और माइंड वो हो जाएगा, मतलब कभी सर होता सुनो है सुनो सुनो, माइंड तो ब्रेन स्ट्रोक से रिलेटेड होता है ना। हाँ हाँ हाँ। एक 85 साल का आदमी 1 साल से बेड पर था स्ट्रोक होने के बाद, अच्छा। पैरालिसिस में। हाँ हाँ। और उसको उसकी डॉटर मैनेज करती थी, डॉटर के पास रहता था। तो वो अगर को फोन आता था कहीं से बात करने के लिए, कहती फोन कान को लगाते थे, 1 मिनट से पहले पहले उनका फोन गोदी में होता था और वो बात नहीं कर पाते थे, बैठे बैठे भी, लेटे लेटे भी। तो उसको पानी, चाय, दूध, फल का जूस सब देते थे। पूरे दिन में 1.5 लीटर से ऊपर होता था। मैं रोटी कितनी खाते हैं तो 1 रोटी, एक रोटी के साथ 70 ml पानी देना, पूरे दिन में 150 से 200 ml पानी पिलाना इनको। कोई दूध नहीं देना, कोई चाय नहीं देनी, कोई फ्रूट जूस नहीं देना, कोई फ्रूट नहीं देना। तो हमें वेट ये करना है कि भैया जो आदमी को कुछ इतना कुछ दे रहे हैं उसका कुछ खाया नहीं जा रहा है, 1 रोटी से क्या होता है। तो उसका खाना अगले दिन 2 रोटी हो गया, और 48 घंटे के अंदर बंदा उठ के पैरों पर खड़ा हो गया। अच्छा। तो इस तरीके से मतलब जो आप ब्रेन को कह रहे हैं ना, ये सारी की सारी चीजें एडजस्टमेंट होती है, ये सारी की सारी राइट प्रोपोर्शन में होनी है। आप पानी ज्यादा पी लो, मेंटल फटीग इमीडिएटली होती है। आप एक दिन में 6 लीटर पानी पी लो, आप यूज टू नहीं हो, आपके सर दर्द हो जाएगा, आपके इमीडिएटली फर्क पड़ता है। तो इसी तरीके से अगर आपका धीरे धीरे करके भी बिल्डअप होता है, मान लो किसी को ब्लड प्रेशर है, हम बिना इसी सिस्टम से ब्लड प्रेशर ठीक हो जाता है 2-3 महीने में। हम तो एक लेडी का 220 था 60 ईयर्स की एज में, 5 महीने 4 महीने से पहले उसको 120 पर ले आए। बल्कि वो शुरू के पेशेंट थी, थोड़ा बहुत 150 तक का ब्लड प्रेशर तो हम हैंडल करते थे, 220 देखकर तो कभी हमारे पसीने छूट जाते हैं, कुछ हो गया तो कुछ कहेंगे। वो लेडी भी मस्त थी, वो कहती जी मैंने घर में किसी को बताया नहीं, मैं करी, आप चिंता मत करो, चलने तो ऐसे। सही सही सही। अब वो उसका वेट भी 10 किलो कम हो गया एंड शी इज हैप्पी, उसकी शुगर, ये ब्लड प्रेशर भी खत्म हो गया। दवाइयों के सहारे थोड़ी कुछ चलता है। सर रात में जैसे 10-11 बजे सोते समय हल्की प्यास वास लगे तो आधा गिलास या उससे कम में थोड़ा पानी ले लेना सर देखिए, नहीं लेना ज्यादा अच्छा रहता है, परंतु स्टार्टिंग में या कभी कभी हफ्ते में 2 दिन ले लिया जाए, कोई बुराई नहीं है उसका। दूसरी चीज होती है कि रात को नींद नहीं खुलनी चाहिए। ओके। अगर आप रात को पानी पीते हो, रात को उठते हो, तो इसका मतलब वो छोड़ना पड़ेगा आपको। सही सही सही। वो फिर पेशाब के लिए तो उठना ही पड़ता है। हाँ, जिसको भी ब्लड प्रेशर होता है, जिसको भी ब्लड प्रेशर होने वाला होता है, जिसको अगले 4 साल में ब्लड प्रेशर होना है, सबसे पहले ब्लड प्रेशर या ब्लड शुगर कुछ भी होने वाला है, तो सबसे पहले उसको रात को पेशाब आने लगता है। अच्छा। रात को पेशाब आने का मतलब ये कि आपके बॉडी में पानी ज्यादा हो रहा है, हैंडल नहीं कर पा रही। चलो आपको एक और चीज बता देते हैं, आप किसी से भी पूछिए, जो यंग लोग होते हैं, जिनके छोटे बच्चे होते हैं 5-6 साल के, 15 से 25% बच्चे पेशाब करते हैं बेड पर रात को। करते हैं। उसका क्या इलाज होता है कि जितना बच्चा पानी पीता है उसका 1.5 गुना पानी पिला दो पूरे दिन में, और रात को सोने तक पिलाते रहो। डॉक्टर तो ये कहता है ना, शाम को पानी मत दो या लिक्विड मत दो, दूध वगैरह मत दो, उसको रात को सोने तक पिलाते रहो। उसका उसी दिन से पेशाब होना बंद हो जाएगा। हफ्ते 10 दिन में बस एक दिन उसका पानी 1.5 गुना कर दिया करो। अच्छा, एक दिन? हाँ, एक दिन। और उसका साइंस क्या है, बड़ी छोटी सी साइंस है। ये आपका ब्लैडर है, वो कहते हैं जी 15-16 साल की उम्र होती है तो ब्लैडर ट्रेन हो जाता है। तो ट्रेन होने का मतलब क्या है कि उसकी कैपेसिटी इन्फ्लेट करने की बढ़ जाती है, उसकी रेंज बढ़ जाती है। तो आपको रेंज ही तो बढ़ानी है। तो जब आप 1 लीटर की जगह 1.5 लीटर या 2 लीटर पानी पियोगे तो वो ज्यादा स्वेल करेगा। अगले दिन नॉर्मल पर आ जाओगे 1 पर, तो क्या होगा, उसकी रेंज बढ़ गई। तो वो जो पहले ट्रिगर करता था 200 ml पर, वो 250 पर करेगा। अब वो
आपका उतना होता ही नहीं है ट्रिगर रात को, तो उसका पेशाब उसी दिन बंद हो जाता है। और दुनिया में इसका कोई इलाज नहीं है। आप 6 महीने के लिए दवाई खा लो, साल भर के लिए दवाई खा लो, और दवाइयां होती क्या है, वो पेशाब को कम करती हैं। जितना पेशाब कम होगा आपकी स्वेलिंग बढ़ेगी, जितनी स्वेलिंग बढ़ेगी उसकी स्किन की बीमारियां होंगी उसको। तो ये है कहानी इसकी। तो मतलब बेसिकली क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आप डिटेल में जाओ तो साइंस इतनी मुश्किल नहीं है जितना इन्होंने साइंटिस्टों ने बना दी है। बेकार के एक्सपेरिमेंट करते हैं, बेकार की बातें करते हैं। और सर लार मुंह में ज्यादा बनना अच्छा होता है? नहीं, अच्छा नहीं होता। अच्छा नहीं होता है? क्योंकि आपकी लार तभी मुंह में ज्यादा बनेगी जब आपके ब्लड जो है, वो आपका ब्लड का काम होता है न्यूट्रिएंट्स को डिलीवर करना सेल्स में। अगर कंटिन्यूसली ज्यादा है तो इसका मतलब है ब्लड अपना काम नहीं कर पा रहा किसी वजह से, तो आपको हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन करना ही करना है। अच्छा, क्योंकि नहीं वही मैं बोल रहा हूँ सर, डिहाइड्रेशन हाइड्रेशन के बाद लार जो आपने बोला ना ज्यादा बनना शुरू हो जाएगा। नहीं तो उसको कुछ भी करके, कभी हफ्ते में जब 3 लीटर पी रहे हो एक बारी, तो हफ्ते में एक दिन जब पी रहे हो 3 का 4 करके देखो। आप वॉक एंड रेस्ट को इंक्रीज करो, आप पानी को 2-3 दिन के लिए लगातार कम करके देखो कि एक ही गिलास पी रहे हो। किसी भी तरीके से लार कम ज्यादा होनी चाहिए, मतलब लार कांस्टेंट नहीं होनी चाहिए, लगातार ये नहीं होना चाहिए 24 घंटे बनी रहे। हाँ 24 घंटे नहीं, मैंने कभी बढ़ा कभी घटा, कभी बढ़ा हाँ, कभी मतलब घटा। पूरे दिन में कम से कम 1 घंटा तो कम हो जाए ना। हाँ तो जैसे जब खाने के बाद लार ज्यादा बनता है। हाँ, तो उसके 4 घंटे 5 घंटे 6 घंटे बाद थोड़ा सा एक बार कम होनी चाहिए। कम होना चाहिए, सही। उसका मतलब ये हो गया कि आपके खाने में जो न्यूट्रिएंट्स है वो ब्लड में गए और ब्लड ने उसको सेल में भेज दिया। तो ब्लड जब सेल में उसको भेज देगा तो ब्लड वॉल्यूम तो थोड़ी सी कम होगी ना। और अगर वो कम नहीं हो रही तो इसका मतलब ब्लड और उसका जो ऑस्मोसिस है वो सेटिंग नहीं बैठ रही है। तो ब्लड चाहते हुए भी, क्योंकि बायोकेमिकल सिचुएशन ऐसी बन गई है कि वो सेल के अंदर नहीं जमा रहा। तो अगर न्यूट्रिएंट सेल में नहीं जाएगा तो ऑब्वियसली वीकनेस बढ़ेगी। ये यानी सबका सर यही है कि पानी कम करना है और सप्ताह में एक दिन पानी ज्यादा करना है। हाँ, और अगर कुछ भी हो तो अगर मान लीजिए किसी भी चीज से मैनेज नहीं हो रहा तो उसको कम ज्यादा करते रहो। और कम ज्यादा करने की जगह लगातार भी थोड़े दिन, मतलब एक दिन की या 4-5 दिन कम कर लो, ज्यादा कम कर लो। तो उसको आपको सलाइवा कम ज्यादा होते रहना चाहिए। और अल्टीमेटली आपके मुंह का जो टेस्ट है, जब खाना खाते हैं तो मीठा और बढ़िया लगना चाहिए। मीठा बढ़िया, सही। और क्योंकि जो हमारा पहले का एक्सपेरिमेंट था ना, जब हम खाने के साथ नहीं पीते थे, तो धीरे धीरे 15-1 साल में ये हालत हो गई थी, कोई भी खाना खाओ कोई भी फल खाओ तो मजा ही नहीं आता था। बड़ा बेकार सा अनबना सा खाया जाता था। जब पानी के साथ ये करना शुरू कर दिया तो टेस्ट ही बढ़ गया। अब मैंने ये चीज अपने ब्लॉग पर भी डाली हुई थी, तो एक और सज्जन थे बॉम्बे से, एक बार फोन किया, कहते जी मैंने आपका ये पढ़ा और उसके बाद मैंने बड़ी ध्यान से उसको मॉनिटर किया कि क्या होता है। कहते 10 दिन के अंदर मैंने खाने के साथ पानी पीना शुरू किया तो मेरे को खाने के स्वाद ही बढ़ गया। अच्छा, खाने के साथ जो पानी पीना शुरू किया। ठीक है सर, बड़ा सर अच्छा लगा सर आपसे बात करके, और मैं भी इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ। जैसे जैसे रिजल्ट आएगा आपके साथ शेयर करूंगा और भी लोगों को बताऊंगा सर इसके बारे में। ओके सर, धन्यवाद सर।